हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। आज इस वीडियो में हम अपना नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है हार्ट साउंड। हार्ट साउंड आपने सुना होगा, जब भी कोई आपसे पूछता है कि आपका हार्ट कैसे साउंड करता है तो हम धक धक बोलते हैं यूजुअली, है ना। कॉमन वही है धक धक, बट इट्स नॉट धक धक। ये तो हमें स्कूल टाइम पे ही पता लग चुका है कि वो जो साउंड होता है वो लब डब होता है। ठीक है, लब S1 बोलते हैं, S2 को डब बोलते हैं। ठीक है, तो ये लब डब साउंड जो है वो तो बहुत अच्छे से क्लियर है, लेकिन ये लब डब साउंड आता कैसे है, किस तरीके से प्रोड्यूस हो रहा है, या फिर कौन सी चीज हार्ट में बंद होती है या खुलती है तो ये हार्ट साउंड्स आते हैं, और उसके अलावा और कौन से हार्ट साउंड्स होते हैं, ये सब आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने क्लासिफिकेशन कर दिया है S1 एंड S2। हार्ट साउंड्स मतलब जो हमारे हार्ट से साउंड आ रहा है दैट इज नोन एज हार्ट साउंड्स। और ये साउंड जो है इनिशियली अगर मैं सबसे पहले बात करूं तो S1 और S2 में डिवाइडेड होता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम एबनॉर्मल की बात नहीं करेंगे, हम सबसे पहले नॉर्मल हार्ट साउंड की बात करेंगे। तो नॉर्मल हार्ट साउंड होते हैं दो टाइप के, एक होता है S1 जिसको हम बोलते हैं लब, और एक होता है S2 जिसको हम बोलते हैं डब। ठीक है, सबसे पहला जो साउंड आता है वो कौन सा है? S1। S1 का क्या मतलब हुआ कि एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट होता है, सपोज। ठीक है, ये हमारा हार्ट मान लो, ओके, हार्ट है नहीं ये, लेकिन सपोज कर लो ये हो गए हमारे वॉल्व्स। और ये कौन से वॉल्व्स हैं? ये एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व्स है, दोनों ट्राइकस्पिड वॉल्व और बाइकस्पिड वॉल्व। इसको हम क्या बोलते हैं? ट्राइकस्पिड वॉल्व, T1 से डिनोट कर देते हैं। इसे हम बोलते हैं मिट्रल वॉल्व, तो इसको हम M1 से डिनोट कर देते हैं। ठीक है, अब क्या होता है जब एट्रिया जो है, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हुआ, ये खुला और यहाँ पे सारा ब्लड चला गया, है ना। तो ये जो खुलता है और फिर जब उसके बाद बंद होता है, ठीक है, तो जब ट्राइकस्पिड वॉल्व और मिट्रल वॉल्व बंद होता है तो जो साउंड प्रोड्यूस होता है दैट इज नोन एज लब साउंड या फिर S1 साउंड। ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स प्रोड्यूसेस साउंड, और उस साउंड को हम क्या बोलते हैं? S1 या फिर लब साउंड। ये ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन्ड है। ठीक है, साउंड प्रोड्यूस्ड ऑन द क्लोजर ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व जिसको हम ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं। अब बाइकस्पिड और मिट्रल से कंफ्यूज नहीं होना है, बिकॉज आपको पता है बाइकस्पिड वॉल्व और मिट्रल वॉल्व एक ही है। ठीक है, ये बाइकस्पिड होता है और इसी को हम मिट्रल वॉल्व भी बोलते हैं। ठीक है, तो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड के क्लोजर पे जो साउंड निकलता है दैट इज कॉल्ड S1 साउंड या फिर लब साउंड। ठीक है, इट इज द फर्स्ट साउंड ऑफ हार्ट। मतलब अगर आप नॉर्मली बोलोगे तो लब डब साउंड आता है ना, हमें ऐसे लब डब लब डब लब डब। तो जो पहला साउंड है लब, वो कौन सा है? वो S1 या लब साउंड। तो इसको हम फर्स्ट साउंड बोलते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड। ठीक है, इट इज मोर लाउडर। अब ये क्या है? ज्यादा लाउडर होता है, मतलब ये बहुत लाउड होता है, ये ज्यादा जोर से सुनाई देता है एज कंपेरेटिव S2 के। ठीक है, S1 इज मेड अप ऑफ टू साउंड्स। ठीक है, तो अब जो S1 है वो दो साउंड्स से मिलके बना हुआ है। वो दो साउंड्स कौन से होंगे? T1 और M1। ठीक है, मतलब दो चीजें बंद हो रही है ना, तो एक ट्राइकस्पिड वॉल्व भी बंद हो रहा है, एक बाइकस्पिड वॉल्व भी बंद हो रहा है। तो ये क्या है? S1 साउंड इज मेड अप ऑफ टू डिफरेंट साउंड्स विच इज T1 एंड M1। अब ये डिफरेंट साउंड पढ़ना क्यों जरूरी है? क्योंकि कभी कभी क्या होता है, अगर एक वाल्व में प्रॉब्लम है, ठीक है, तो हमें फाइंड आउट करना होता है आवाज सुन के कि किस वाल्व में प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, अब ये डिटेल में होता है। जैसे हार्ट है तो हार्ट में चार टाइप के साउंड्स आ जाएंगे, आयोटिक वाल्व का, पल्मोनरी वाल्व का, फिर उसके बाद ट्राइकस्पिड वाल्व का और मिट्रल वाल्व का। ठीक है, ये चार डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पे हम ऑस्कल्टेट करके देखते हैं कि हमें कुछ डिफरेंस समझ में आता है या नहीं आता है। इसीलिए आपको ये दोनों साउंड्स अलग से पढ़ना जरूरी है। ओके, अब इन दोनों साउंड में सबसे ज्यादा लाउड कौन सा है? मिट्रल। ठीक है, सबसे ज्यादा लाउड कौन सा है? मिट्रल वॉल्व का जो बंद होना है वो बहुत ज्यादा लाउडर होता है। ओके, देखो ट्राइकस्पिड क्लोजर T1 क्या है?
ट्राइकस्पिड क्लोजर, और M1 क्या है, मिट्रल क्लोजर। और लाउडर कौन है, M1, ये ज्यादा साउंड प्रोड्यूस करता है। इतना क्लियर है? तो आपको ये पता लग गया अभी कि S1 साउंड जो है उसको हम क्या बोलते हैं, लब साउंड बोलते हैं। लब साउंड क्यों प्रोड्यूस होता है, क्योंकि एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स जो है वो बंद हो रहे हैं, और इन दोनों में से भी सबसे ज्यादा साउंड कौन प्रोड्यूस करता है, मिट्रल वाल्व। ठीक है, ओके। अब यहां हम देखते हैं S2 साउंड, जिसको हम बोल रहे हैं डब साउंड। ठीक है, तो ये डब साउंड किससे आ रहा है, साउंड प्रोड्यूस्ड ऑन द क्लोजर ऑफ सेमील्यूनार वाल्व। ओके, सेमील्यूनार वाल्व का मतलब है, अब हम यहाँ डायग्राम देख लेते हैं छोटा सा। तो ये हो गया सपोज हार्ट, ठीक है, और ये हो गए चारों चेम्बर्स। ओके, अब आयोटिक वाल्व यहाँ से निकलता है ना, और पल्मनरी वाल्व यहाँ से निकलता है। ठीक है, राइट वेंट्रिकल से पल्मनरी वाल्व, लेफ्ट वेंट्रिकल से आयोटिक वाल्व। तो अब ये जो वाल्व्स होते हैं ये जब बंद होते हैं तो क्या साउंड प्रोड्यूस होता है, डब साउंड। ठीक है, तो अगेन डब साउंड जो है किसकी वजह से प्रोड्यूस हो रहा है, साउंड प्रोड्यूस्ड ऑन द क्लोजर ऑफ सेमिलुनार वाल्व, पल्मोनरी वाल्व एंड आयोटिक वाल्व। S2 इज आल्सो मेड अप ऑफ टू साउंड्स। ठीक है, ये भी कैसे बन रहे हैं, दो अलग अलग साउंड्स मिलके डब साउंड बनाते हैं। दो अलग अलग कौन से हो गए, ये हो गया पल्मोनरी वाल्व, ठीक है, इसको हम P2 कर देते हैं, ये A2 कर देते हैं, आयोटिक वाल्व। ठीक है, इन दोनों के क्लोजर पे जो साउंड आ रहा है दैट इज नोन एज डब साउंड। ओके, अब इनमें से भी कौन सा लाउडर होता है, आयोटिक वाल्व। ठीक है, तो आयोटिक वाल्व जब बंद होता है तो ज्यादा साउंड प्रोड्यूस होता है एज कंपेरेटिव P2। ठीक है, तो आई होप आपको ये दोनों ही चीजें क्लियर हो गई होंगी, बहुत ही सिंपल है, S1 साउंड एंड S2 साउंड। अब इसके अलावा भी कुछ साउंड्स होते हैं जैसे S3 और S4, जो कि एब्नॉर्मल कंडीशन ही माना जाता है। तो S3 साउंड और S4 साउंड क्या होता है वो अब देखते हैं। S3 साउंड कब आता है, ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर फिलिंग। ठीक है, मतलब जो हमारा वेंट्रिकल है वो जब फिल हो रहा है उस टाइम पे जो साउंड प्रोड्यूस होता है दैट इज कॉल्ड S3। ठीक है, तो ये जो है S3 जो है ये मे और मे नॉट बी एबनॉर्मल। ओके, हम इसे कंसिडर कर सकते हैं कि कभी कभी किसी में ये नॉर्मल भी रहता है और कभी कभी एबनॉर्मल होगा। ठीक है, नॉर्मल किस में माना जा सकता है, जैसे एथलीट्स हैं या फिर प्रेग्नेंट वुमेन है, उनमें ये हम नॉर्मल कंसिडर कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम बस बोल रहे कि अच्छा नॉर्मल है छोड़ दो, नहीं ऐसा नहीं है, इवेलुएट जरूर करते हैं, पर ऐसा देखा गया है कि एथलीट्स में और प्रेग्नेंट वुमेन में ये नॉर्मल, ज्यादातर नॉर्मल ही रहता है। और अगर ये एबनॉर्मल है, ठीक है, और कुछ लोगों में ये सिस्टोलिक हार्ट फेलियर को भी इंडिकेट करता है। ठीक है, तो S3 साउंड देख लेते हैं, ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर फिलिंग कैन बी नॉर्मल इन एथलीट्स एंड प्रेग्नेंट वुमेन but also indicates potential systolic heart failure। मतलब potential मतलब कि इन्हें हार्ट फेलियर के रिस्क है, इन्हें हार्ट फेलियर हो सकता है। ओके, सिस्टोलिक हार्ट फेलियर। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं S4। अब S4 को हम एट्रियल गैलप भी बोलते हैं। ओके, एट्रियल गैलप। अब ये क्या है, लो पिच्ड साउंड फ्रॉम ब्लड बीइंग फोर्स्ड इनटू अ स्टिफ वेंट्रिकल ड्यूरिंग एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन एट द एंड ऑफ डायस्टोल। ठीक है, अब ये आप दो टर्म देख रहे हो, एक सिस्टोल और एक डायस्टोल, है ना। तो सिस्टोल का मतलब होता है जब कॉन्ट्रैक्शन होता है। ठीक है, कार्डियक साइकिल जब हम पढ़ेंगे, इसके नेक्स्ट हम कार्डियक साइकिल पढ़ेंगे, तो कार्डियक साइकिल जब हम पढ़ते हैं तो एक सिस्टोल पढ़ते हैं, एक डायस्टोल पढ़ते हैं। सिस्टोल का मतलब जब हार्ट चेम्बर्स कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं दैट इज सिस्टोल, और जब वो रिलैक्स होते हैं ताकि उसमें ब्लड फिल हो पाए दैट इज कॉल्ड डायस्टोल। ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्ट कब होते हैं, जब उन्हें ब्लड आगे पुश करना होता है, आगे भेजना होता है, तब कोई भी चेम्बर कॉन्ट्रैक्ट होता है। और रिलैक्स कब होते हैं, जब उन्हें फिल होना होता है ना, जब उन्हें भरना होता है, तो वो डायस्टोल है। तो सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक, आई होप आपको समझ में आ गया हो। यहाँ पे क्या है, लो पिच साउंड फ्रॉम ब्लड बीइंग फोर्स्ड। अब देखो ब्लड ना यहाँ से, यहाँ एट्रिया से वेंट्रिकल में ना ब्लड जो है वो फोर्स किया जा रहा है। ठीक है, मतलब वेंट्रिकल का वॉल जो है वो स्टिफ है, लेकिन उसमें ब्लड क्या है, जबरदस्ती भेजा जा रहा है। और ड्यूरिंग एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन हुआ, ब्लड जबरदस्ती भेज रहे हैं वेंट्रिकल में, और वेंट्रिकल क्या है, अभी स्टिफ है। ठीक है, एट द एंड ऑफ द डायस्टोल, वही मतलब जो रिलैक्सेशन है उसकी एंड में, एंड ऑलवेज एबनॉर्मल। तो ये क्या है, जो S4 साउंड होता है वो हमेशा एबनॉर्मल होता है, हम इसे कभी भी नॉर्मल कंसिडर नहीं कर सकते। S4 हमेशा एबनॉर्मल होता है एंड इट मे इंडिकेट सिस्टोलिक हार्ट
फेलियर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था, यहाँ पोटेंशियल सिस्टोलिक हार्ट फेलियर था, यहाँ पे सिस्टोलिक हार्ट फेलियर है, मतलब सिस्टोलिक हार्ट फेलियर हो सकता है, इसीलिए ये S4 साउंड आता है। और S3 साउंड जो है वो ये बताता है कि अब कभी भी, मतलब आगे जाके, अभी तो फिलहाल नहीं है लेकिन आगे जाके ऐसा कुछ हो सकता है, तो दे शुड टेक प्रिकॉशंस या फिर अपना थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। ओके, तो ये तो हो गए S3 और S4। ये दो साउंड के अलावा एक और साउंड है, दैट इज कॉल्ड मर्मर्स साउंड, ठीक है। तो यहाँ लिखा हुआ है मर्मर्स साउंड। अब ये साउंड क्या है? दीज आर एक्स्ट्रा साउंड्स लाइक वूशिंग दैट कैन बी कॉज्ड बाय टर्बुलेंट ब्लड फ्लो, ठीक है। तो अगर ब्लड अच्छे से फ्लो नहीं हो रहा है, टर्बुलेंस मतलब एक ब्लड का जो फ्लो है उसका रिदम नहीं है, वो एक बहुत अजीब तरीके से फ्लो कर रहा है, तो एक वूशिंग साउंड आता है। उसको हम बोलते हैं मर्मर्स साउंड, ठीक है। अब ये मर्मर्स साउंड जो है ये दो टाइप से डिवाइड किया गया है, एक इनोसेंट मर्मर साउंड और एक एबनॉर्मल या फिर प्रॉब्लमेटिक मर्मर साउंड। अब ये क्या होता है, देखो यहाँ पे, एक हो गया इनोसेंट, ठीक है, इनोसेंट मर्मर साउंड। अब इनोसेंट से आप क्या समझोगे? इनोसेंट जैसे मासूम होते हैं ना, और मासूम बच्चे होते हैं, वैसे आजकल होते नहीं है, बहुत शैतान होते हैं, पर हम कंसिडर यही करते हैं कि बच्चे मासूम होते हैं। तो आप इनोसेंट से याद रखना, हम बच्चों की बात कर रहे हैं। ये जो साउंड है, मरमर साउंड है, ये नॉर्मली बच्चों में देखा जाता है और इसको हम नॉर्मल कंसिडर करते हैं। ऐसा नहीं है कि नॉर्मल कंसिडर करके छोड़ देंगे, इवेलुएट करते हैं, फर्दर इवेलुएशन होता है ताकि और कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, पर ज्यादातर देखा गया है कि ये नॉर्मल साउंड होता है और इसके लिए कोई ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं होती है, ये खुद ही ठीक हो जाता है, ठीक है। तो दैट इज इनोसेंट मर्मर साउंड। और दूसरा है हमारे पास प्रॉब्लमेटिक, प्रॉब्लमेटिक स्लैश एबनॉर्मल भी बोलते हैं हम इसे, एबनॉर्मल मर्मर्स साउंड, ठीक है। अब ये क्या है? ये तब होता है, मतलब ये अगर किसी में भी प्रॉब्लमेटिक या एबनॉर्मल मर्मर साउंड है, तो उसका मतलब है कि उसके हार्ट के लेयर्स में या फिर वॉल्स में या वाल्व्स में प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि स्टीनोसिस होता है ना, स्टीनोसिस हो गया, या रिगर्जिटेशन हो रहा है, या फिर कोई कार्डियोमायोपैथी है, तो उसके वजह से ये साउंड आ सकता है एंड इट इज नॉट कंसिडर्ड एज नॉर्मल, इसीलिए हम इसे प्रॉब्लमेटिक या फिर एबनॉर्मल बोलते हैं। प्रॉब्लमेटिक का मतलब जरूर हार्ट में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, मे बी सीवियर इन्फेक्शन है, कोई ना कोई प्रॉब्लम, मेजर प्रॉब्लम है, दैट्स वाई ये प्रॉब्लमेटिक या फिर एबनॉर्मल मर्मर साउंड आता है, ठीक है। तो आई होप आपको ये तीनों साउंड क्लियर होंगे। S3 वेंट्रिकुलर फिलिंग के टाइम पे आता है, ये नॉर्मल भी हो सकता है, एबनॉर्मल भी हो सकता है। S4 ये एबनॉर्मल ही होता है, और ये कब आ रहा है? जब वेंट्रिकुलर जो है वो फिल तो जरूर हो रहा है लेकिन उसकी वॉल्स बहुत स्टिफ हैं और एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन हो चुका है, ठीक है। तो इसको हम एट्रियल गैलप भी बोलते हैं, और ये एबनॉर्मल है। ये क्या इंडिकेट करता है? सिस्टोलिक हार्ट फेलियर। लास्ट है हमारे पास मर्मर साउंड। मर्मर साउंड जो है ये एक वुशिंग साउंड है। ये क्यों हो रहा है? मे बी जो ब्लड फ्लो हो रहा है वो ढंग से नहीं हो रहा है, टर्बुलेंस वहां पे क्रिएट हो रहा है ब्लड फ्लो के टाइम पे, और उसके वजह से मे बी जो साउंड है वो मर्मर साउंड आता है। इसके दो टाइप्स हैं, इनोसेंट मर्मर साउंड और एबनॉर्मल या फिर प्रॉब्लमेटिक मर्मर साउंड। तो आई होप आपको हार्ट साउंड्स क्लियर होंगे। आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कोई भी डाउट या फिर रिकमेंडेशन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।